हेलो, गुड इवनिंग गाइस। तो गाइस ब्रेकिंग न्यूज़ है, ख़ास करके उन बच्चों के लिए जिन्होंने जेके एसएसबी जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट दिया था। तो कुल मिला के अभी अभी रिज़ल्ट आया हुआ है, तो मैं लेटेस्ट आप सबको सुनाऊंगा। नियर अबाउट 76,000 जो बच्चे थे उन्होंने फॉर्म भरा था जूनियर असिस्टेंट की, जो तकरीबन 1500 पोस्टें हैं। तो उनमें से अभी अभी जेके एसएसबी ने जो अपनी साइट पे डाला हुआ है कि कितने बच्चों ने जो है जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई किया हुआ है। तो इसमें से नियर अबाउट जो मेरी कैलकुलेशन है, तो आई थिंक एग्जैक्ट कैलकुलेशन है वो 14,386 बच्चों का जो है वो टाइप टेस्ट क्वालिफाई हुआ है, यानी कि 14,386 स्टूडेंट्स हैव क्वालिफाइड दियर जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट। तो यही अभी अभी जो नई नई न्यूज़ जो आई हुई है अभी। तो अब आप बच्चों से मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, जो जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं जेके एसएसबी जूनियर असिस्टेंट रिटन एग्ज़ामिनेशन की, तो शेड्यूल इसका था 22 ऑफ जनवरी 2022 का रिटन टेस्ट इसका होगा। लेकिन अभी तक जेके एसएसबी की तरफ से कोई एडमिट कार्ड वगैरह नहीं आया हुआ है। तो अब हो सकता है, क्योंकि कोविड की जो रिस्ट्रिक्शंस अभी अभी जो लगाई गई हैं गवर्नमेंट की द्वारा से, मे बी जो रिटर्न है वो पोस्टपोन हो जाए। थोड़ा आपके पास काफ़ी अच्छा टाइम है, तो आप तैयारी कर सकते हो। कंपटीशन इसमें किसी हद तक कम है, क्योंकि अराउंड जो रेशो, अगर रेशो की बात की जाए पोस्ट एक पोस्ट के हिसाब से, तो 1:10, यानी कि एक पोस्ट पे 10 बच्चे हैं, यानी कि 10 बच्चों के लेवल पे आपने कंपटीशन करना है। यानी कि एक पोस्ट जो है उस पे 10 बच्चे जो हैं वो compete करेंगे। तो गोल्डन चांस है, क्योंकि अगर देखा जाए एज़ कम्पेयर टू जेके एसएसबी फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट, तो 800 या 900 पोस्टें हैं वो, और नियर अबाउट 1 लाख एस्पिरेंट्स उसमें जो हैं वो हिस्सा लेंगे। तो उस हिसाब से, उस लिहाज से अगर देखा जाए तो यहाँ पे एज है बच्चों को अपनी सिलेक्शन प्रूव करने के लिए। तो अभी अभी जो लेटेस्ट न्यूज़ थी वो आपके सामने मैंने शेयर की है आपको। आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरा नया नया यूट्यूब चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। और एक दो दिन से मैंने कोई वीडियो नहीं डाली ही, जो मैं जे के जनरल स्टडी पे क्वेश्चन डालता रहता हूँ, किसी रीज़न की वजह से मैंने क्वेश्चन नहीं डाले। इंशाल्लाह कल होप मैं कुछ कोई एक टॉपिक है उस पर एमसीक्यूज़ अपलोड करूँगा। तो थैंक यू गाइस, प्लीज़ कीप सपोर्टिंग